एग्जामिनेशन में आस्कल्टेशन के अंदर आस्कल्टेशन एग्जामिनेशन का कौन सा पॉइंट है जी? चौथा पॉइंट है। फर्स्ट पॉइंट क्या था? इंस्पेक्शन, दूसरा पाल्पेशन, तीसरा परकशन और चौथा आस्कल्टेशन। इंस्पेक्शन में हम लोग नंगी आंख से देख रहे थे कि क्या क्या चीजें हो रही हैं जिसम के अंदर। उसके बाद इंस्पेक्शन के बाद पाल्पेट करके हाथों से छू के देख रहे थे, फिर परकस कर रहे थे उंगलियों से जो साउंड निकल रहा था उस पर हम लोग डायग्नोसिस बना रहे थे। और चौथे पॉइंट में आस्कल्टेशन आ गया कि आला लगा के क्या क्या मिल रहा है, उससे किस तरीके से डायग्नोसिस तक पहुंचा जाए। तो आस्कल्टेशन में हम लोग पहले देखे कि नॉर्मल ब्रीथ साउंड्स में दो तरीके के ब्रीथ साउंड होते हैं, वेसिकुलर ब्रीथ साउंड और ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड। ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड यहाँ मेन ब्रोंकस ट्रैकिया के ऊपर मिल रहा था, सेकेंड रिब के ऊपर, और वेसिकुलर ब्रीथ साउंड पूरे छाती में मिल रहा था। तो उसके बाद एडिशनल ब्रीथ साउंड हम लोग पढ़ना शुरू किए। तो एडिशनल ब्रीथ साउंड में हम लोग पिछले लेक्चर में क्रेप्स के बारे में देखे थे, और आज हम लोग बात करेंगे बीच के बारे में और स्ट्राइडर के बारे में। तो सबसे पहले बीज को रोंकाई भी कहा जाता है। कहीं कहीं रोंकाई लिखा मिलेगा तो कंफ्यूजन नहीं रखना है, बीज और रोंकाई एक ही चीज है। बीज है क्या? म्यूजिकल साउंड है, मतलब क्रेप्स की आवाज ऐसी थी जो मधुर नहीं थी, लेकिन बीज की आवाज बड़ी मधुर सी होगी और नॉन इंटरप्टेड होगा, मतलब कि सांस ले रहा है और छोड़ रहा है तो यह आवाज लेने और छोड़ने में गायब नहीं होगा, एक भाव में रहेगा। क्यों होता है? जब भी सांस की नली सिकुड़ेगी तो मान लीजिए एक खुले हुए सांस की नली से 3 लीटर के प्रेशर से ऑक्सीजन जा रहा था, एक सिकुड़े हुए से जाएगा तो आवाज जाहिर सी बात है क्रिएट होगी। उसी की वजह से ये हवा की टकराहट से उत्पन्न होता है आवाज। अब अगर इसके प्रकार की बात करें तो आम तौर पे बीज अगर किसी को मिलता है तो हमारा पहला डायग्नोसिस होता है कि कहीं इसको अस्थमा तो नहीं हो गया। बीज मतलब अस्थमा ही माना जाता है, लेकिन इसके बहुत सारे टाइप्स हैं। इसमें फिक्स्ड मोनोफोनिक बीज या मोनोफेजिक बीज होता है, जिसमें कि एक ही जगह पे फिक्स एक भाव में साउंड जो है बीज का मिलेगा। तो अगर आला लगा के एक ही जगह फिक्स साउंड मिल रहा है तो हम कारण जो है सोचेंगे कि ब्रोंकियल एडिनोमा हो गया, मतलब ये ब्रोंकस है, ब्रोंकस में कोई ट्यूमर बन गया तो प्रेशर क्रिएट होगा ना, तो इसकी वजह से साउंड आ रहा है। या ब्रोंकियल स्टेनोसिस हो गया, ये जो सांस का नली है ये अगर इसको यहाँ देखा जाए तो ये सिकुड़ गया अंदर से, स्टेनोसिस हो गया, कोई इन्फ्लेमेशन हुआ और इन्फ्लेमेशन के बाद इसमें सिकुड़ाहट आ गई, स्टेनोसिस हो गया। तो इन वजहों से जहां पे सिकुड़ाहट होगी उस हिस्से में मोनोफोनिक या मोनोफेजिक फिक्स बीज मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा ये आला लगा के सुनाई देगा। अब इसके अलावा अगर हमको एक भाव का साउंड मिल रहा है और बिना आला के सुनाई दे रहा है तो उसको हम लोग क्या नाम देंगे? स्ट्राइडर। ये श्वास छोड़ते समय उत्पन्न होगा और बिना स्टेथो के सुनने लायक होगा। ऐसा किन किन कारणों में होता है? कोई भी कारण जिसमें एक्यूट लैरिंजियल एडिमा हो, हमारी सांस के नली का जो मेन ढक्कन है जहाँ पे ये है, अगर सांस का नली यहाँ ऐसे ढक्कन रहता है, इसमें अगर स्वेलिंग हो जाए किसी भी कारण से, वो कारण उसमें स्वेलिंग का कारण डिप्थीरिया का इन्फेक्शन हो सकता है, गलघोटू का, या क्राउड एक वायरस के वजह से होने वाला लैरिंजियल एडिमा वाला बीमारी है, या कोई दवाई दिए सेट्रेक्सोन लगाए और रिएक्शन कर गया तो लैरिंजियल एडिमा डेवलप कर जाएगा। और जब भी लैरिंजियल एडिमा डेवलप करेगा तो बिना स्टेथो के आवाज बाहर तक मोनोफोनिक बीज के रूप में आएगा, ठीक है ना। इसके अलावा जन्म से ही बच्चे का जो लैरिंग्स है इसका ढक्कन क्या है? ढीला है।
तो इसमें भी एक साउंड निकलता है जो बिना आले का सुनाई देता है, वो तो हम लोग स्ट्राइडर में ही रखते हैं उसको। इसके अलावा बच्चा मूंगफली खाया, चॉकलेट खा रहा था, या कुछ भी मुंह में लिया था और सड़क के सांस के नली में चला गया, तो भी जो आवाज आएगी वो बिना आला के बाहर तक आवाज आपको सुनाई देगी, उसको हम लोग स्ट्राइडर कहेंगे। ठीक है ना। तो ये हुआ फिक्स्ड मोनोफोनिक बीज। उसके बाद दूसरा टाइप है रैंडम मोनोफोनिक बीज। मतलब ये एक जगह पे फिक्स था और ये ना पूरे चेस्ट वाल पे जगह जगह मिलेगा आपको साउंड, ये बाकी एक भाव में ही आने वाला साउंड होगा। इसमें साउंड की क्वालिटी ऊपर नीचे नहीं होगी, एक जैसी होगी। ऐसा पहले इसका जरा वीडियो सुना दो तो जी, इसी में रिकॉर्ड कर दो, एक आदमी इसको निकाल लो। फिक्स्ड मोनोफोनिक बीज का इतना बड़ा बड़ा आलसी है कि इसे अपने से नहीं सुनेगा, तो इसमें रहेगा तो कम से कम इसको सुनते हुए तो साउंड सुन लेगा। फिक्स्ड मोनोफेजिक ये है फिक्स्ड मोनोफेजिक बीज। क्या सुना रहा है जी? एक नंबर ना, कुछ और तो मैं अति कर दिया। ये जो साउंड है ये फिक्स्ड मोनोफोनिक बीज है। फिर से सुनिए एक बार। एक भाव का आवाज है, फिक्स्ड मोनोफोनिक बीज होगा। अब रैंडम मोनोफोनिक बीज क्या होगा? अच्छा, स्ट्राइडर का जरा साउंड निकालो भैया, स्ट्राइडर का। स्ट्राइडर भी उसी में रिकॉर्डेड हो जाए। ये इस जन्म में तो फिर कोई नहीं बताएगा भाई। तो ये है, ये स्ट्राइडर है। रैंडम मोनोफोनिक बीज पकड़िए। और इसी तरीके से अगर साउंड पूरे छाती में मिले तो कारण क्या हो जाएगा? ब्रोंकियल अस्थमा या क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस मतलब साल में हर 4 बार खांसी हो और एक बार खांसी एक हफ्ता से ज्यादा रहे तो उसको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहता है। ऐसा स्मोकर में और कोयला खदान में काम करने वाला, धूल धकड़ वाला काम करने वाला, स्प्रे पेंटिंग वेल्डिंग का काम करने वाला लोगों में क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होने का चांसेस ज़्यादा जाता है। ब्रोंकस में सूजन, और उसकी वजह से जो साउंड आएगा वो रैंडम मोनोफेजिक बीज आएगा, जो कि पूरे छाती में फैला हुआ होगा। ठीक है। इसके बाद बीज का तीसरा टाइप है पॉलीफोनिक बीज। इसमें अलग अलग कोई लो पिच का होगा, एक हाई पिच का होगा, अलग अलग पिच का साउंड मिलेगा, जैसे अस्थमा में मिलता है। टिपिकली अस्थमा में जो मिलता है अस्थमा वाला साउंड। If a wheeze is composed of several dissonant notes starting and ending at the same time, it is called a obstructive lung disease. Maybe listen to a polyphonic wheeze. ये है अस्थमा का टिपिकल। एक पॉलीफोनिक बीज हो गया, ये टिपिकली अस्थमा में मिलता है। इसके अलावा सांस छोड़ते हुए जो बीज आता है
वहाँ कारण एम्फाइसीमा होगा, सांस के नली का परमानेंट चौड़ा हो जाना और उसकी वजह से भारी भारी मात्रा में बलगम निकल के आना, बूढ़े लोगों में होता है। और फाइब्रोसिस, कोलैप्स हो गया, निमोनिया हुआ, निमोनिया के बाद जो घाव बना, मान लीजिए निमोनिया से जो यहाँ घाव बना, अब यहाँ पे लंग टिश्यू डेवलप तो होगा नहीं नया, तो फाइब्रोसिस हो गया, ये हिस्सा में फाइबर भर दिया और इसकी वजह से फेफड़ा का इतना हिस्सा क्या हो गया, हवा तो इसमें जा नहीं रहा है, तो इसकी वजह से जो साउंड क्रिएट होगा वो एक्सपिरेटरी वीज आ सकता है, सांस छोड़ते समय वीज उत्पन्न हो सकता है। और सांस लेते समय वीज कब होगा, पल्मोनरी फाइब्रोसिस के केस में, जब यहाँ पे फाइब्रोसिस हो रहा होगा, फेफड़ा में घाव के बाद घाव भर रहा होगा फाइब्रोसिस के द्वारा, तो जो साउंड आएगी वो इंस्पिरेटरी वीज आएगी। बच्चों में मुख्य तौर पे हम लोग को ये बहुत ज्यादा मिलता है, स्ट्राइडर मिलता है और रैंडम और पॉलीफोनिक वीज हम लोग को मिलता है, लास्ट वाला दोनों बहुत कम मिलता है। तो ये है पूरा वीज का कहानी। आप लोग वीज को जो है यूट्यूब से बार बार सुनिए। हर पेशेंट, जितना भर्ती मरीज है, आजकल तो निमोनिया का सीजन है, साउंड, लंग साउंड का मास्टरी करने का टाइम है। डिफरेंट वेराइटी का चेस्ट साउंड वाला बच्चा आपको मिलेगा। बच्चा भर्ती हो रहा है तब सुनिए, और रोज आते हैं तो एक बार उसका आला लगा के सुनिए कि कल जो सुने थे, कल से आवाज़ आज कैसा रहा, और छुट्टी के दिन आवाज़ सुनिए, तो आपको समझ में आएगा कि बच्चा कैसे प्रोग्रेस कर रहा है। जब तक सुनिएगा नहीं रोज रोज, नहीं आएगा।